हे गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो एक और नई वीडियो लेके तुम्हारा भाई काफ़ी टाइम बाद तुम्हारे बीच आ चुका है। तो भाई आज की हमारी जो वीडियो रहने वाली है वो है, जो आपकी कोई भी बाइक है, अगर उसके फ्रंट व्हील से आपको किसी भी टाइप की आवाज़ आती है तो उसको आप कैसे सही कर सकते हैं और इसमें कहाँ दिक्कत होती है। तो बने हैं पूरी वीडियो में। करता हूँ वीडियो को स्टार्ट, को दिखा भी देता हूँ कैसी आवाज़ आ रही है। जोर से घुमा से। तो ऐसा लग रहा है कि हमारे जो ये जो डिस्क प्लेट है इसमें कुछ टच हो रहा है। तो इधर देख सकते हैं यहाँ पे लाइनें वगैरह आ गई हैं। तो सबसे पहले हम इसकी ये जो ब्रेक है इसको खोलेंगे और उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि आपको क्या चीज़ सही करनी है। सबसे पहले आपको 12 नंबर का एक गुठली लेनी है। तो ये मैंने किट मंगाई है। अगर आप कोई भी ये ऐसी बाय करनी है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं और इसका डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दे दूंगा। तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। तो खोलने के बाद दिखाता हूँ आपको ये सेंसर भी खोल लेना है एक बार। तो इसमें धूल मिट्टी वगैरह चली जाती है। तो इसको खोलने की आपको ज़रूरत वैसे है नहीं, क्योंकि डायरेक्ट इससे जुड़ा होता है। तो मैं इसको खोल लेता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ। तो अभी हमने ब्रेक अलग की है। तो मैं आपको टायर घुमा के दिखाता हूँ कि इसमें साउंड है कि नहीं। घुमा से जोर से, बस छोड़ दे। तो आप देख सकते हैं साउंड बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल स्मूथ हमारा टायर रन हो रहा है। तो अभी अपनी डिस्क ब्रेक है, इसके कैलिपर हम खोलने जा रहे हैं। और ये इसका ABS सेंसर, ये इसका ABS सेंसर होता है। तो फटाफट से खोलता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। तो थोड़ी सी क्लीनिंग भी करनी पड़ेगी। इसकी दिक्कत आती है वो हमारे ये डिस्क पैड है, इनकी वजह से आती है। इनको आपको खोल के एक बार रब कर लेना है। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले आपको इधर एक एल्की चाहिए। इसको खोलने के बाद आप डायरेक्ट अपने जो ये डिस्क पैड है इनको आप डायरेक्टली बाहर निकाल सकते हैं। और आपको इनको थोड़ा घिसना पड़ेगा। तो पूरी बताऊंगा मैं आपको कि कैसे इसको साफ़ करना है और किस तरह से क्या होगा। तो थोड़ा लुकअप चेक कर सकते हैं। और ये हमारी गाय वगैरह। तो ऐसी छोटी छोटी वीडियो अगर आपको चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो फिलहाल अभी खोलते हैं इसको और करते हैं इसको क्लीन। तो इसके लिए मैंने ये एल की लाई है और स्पेशल किट मैंने अपनी बाइक के लिए मंगवाई है। ये 800-900 रुपये की किट मुझे पड़ी थी, पर डिस्काउंट लगा के आपको ये 500-600 तक पड़ जाएगी। तो खोलता हूँ उसको, फिर आपको डिस्क पैड वगैरह भी दिखाता हूँ। तो अभी तुम्हारे भाई ने जो डिस्क पैड है ये खोल दिया। तो जैसे कि आप तो डिस्क पैड खोलने के बाद हमें पता चला है ये जो उसके एजेस है ये बहुत अप डाउन हो गए, तो जिसकी वजह से हमारी इसका डिस्क प्लेट भी ख़राब कर रहे थे। तो फिलहाल अभी घिसेंगे इनको, तो उसके बाद मिलता हूँ आपसे। तो आपको एक ब्रश लेके इस तरह से ये जो इसकी प्लेट है इसको भी अच्छी तरीके से साफ करना है, क्योंकि डस्ट वगैरह आ जाती है। तो मैंने ये प्लेट्स भी इनको भी साफ कर लिया लेदर को। और अब एक हाथ से मैं एक हाथ से थोड़ा वीडियो बनाना टफ है। तो इसको मैं अच्छी तरह से साफ करूँगा इससे ब्रश से। फिर देखते हैं, मतलब दिखाता हूँ आपको कि क्या बनता है। तो कैलिपर तो हमने अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब ये जो इसका बोल्ट दिख रहा है इसको भी एक बार खोल लेते हैं। और ये जो यहाँ पे है इसको एक बार ल्यूब कर लेंगे हम। मेरे पास चेन ल्यूब है, तो आप यहाँ पे ग्रीस वगैरह कुछ भी दे के ल्यूब कर सकते हैं। तो तुम्हारे भाई ने ये कैलिपर खोला है, तो इसको ये जो ये वाला है इसमें डालेंगे और स्मूथनेस। तो इस तरह से आपको ये जो कैलिपर है इसमें आपको ल्यूब करना है, और ये जो नीचे वाला इसमें आपको ल्यूब करना है। तो मैंने ल्यूब कर लिया है।
तो यहाँ से हम स्क्रू टाइट करेंगे, फिर उसके बाद दिखाता हूँ आपको। कैलिपर चढ़ने के बाद अब बारी है हमारी डिस्क प्लेट की। तो इसको आपको किसी कपड़े से अच्छी तरह से साफ कर लेना है। तो मैंने तो इसको साफ कर लिया अच्छी तरीके से। तो अब डिस्क पैड है, इनको हम खींचेंगे और इनको साफ करके धूप में रख देंगे। और उसके बाद हम धूप में सूखने के बाद इसका काम करेंगे। तो उसके बीच में मैं ब्रेक ले लेता हूँ, तो करता हूँ उसको साफ और फिर मिलता हूँ आपसे। तो तुम्हारे भाई ने ये डिस्क प्लेट अच्छी तरह से साफ कर ली है, मतलब धो के, पेट्रोल से भी और साबुन से भी। तो इनको धोऊंगा और इनको धूप में सूखने के लिए डाल दूंगा और उसके बाद आपको इसकी फिटिंग दिखाता हूँ। तो तुम्हारे भाई ने डिस्क पैड्स एकदम से साफ कर लिए। तो ये उसका कैलिपर है, मैंने खोला था तो इससे थोड़ा सा ऑयल लीक हो गया था, तो आप इसको ना खोलें। और ये थोड़ा टाइट करने में भी दिक्कत आती है, तो इसको फिट करने के बाद दिखाता हूँ आपको। और ये जो ABS सेंसर है मैंने खोल दिया है, इस बहाने इसको भी साफ कर लेंगे। तो इसका ये जो छोटा वाला कैलिपर है ये हमने फिट कर दिया है। और अब बारी है डिस्क ब्रेक्स की, मतलब डिस्क पैड्स की। तो करता हूँ उसको फटाफट से इंस्टॉल। तो कुछ इस तरह से हमने ये जो लेदर है ये फिट करेंगे और इसके बीच एक स्क्रू है उसको टाइट करेंगे। तो करते हैं फटाफट से। तो डिस्क पैड तो स्क्रू हमने लगा दिए और इसका सेकंड स्क्रू लगाने के बाद और ABS सेंसर लगाने के बाद मैं आपको आगे का दिखाता हूँ कि हमारी बाइक आवाज़ कर रही है कि नहीं कर रही है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारा जो ABS सेंसर है ये भी इसमें भी धूल वगैरह आ गई है, तो इसको भी फटाफट से क्लीन करते हैं। और इसका जो पोर्ट है ये मैंने अच्छे से साफ कर लिया है और इसका ऑल सेट है। फिर घुमा के दिखाता हूँ इसकी साउंड। भाई इसका टायर का काम करने के बाद इसकी जो साउंड है वो बिल्कुल ठीक हो गई है। तो उसके बाद ये जो प्रेशर है ये आपको फिर से बनाना पड़ेगा। तो ये थी छोटी सी वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। तो आप चाहेंगे तो मैं इसके पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा इसकी साउंड की। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।